Hello children, I will teach subject English standard 3rd chapter 5 swimming. ये swimming के जो poems हैं वो हम लोग हिंदी में आज explain कर देती हूँ जो आप लोग समझ जाओगे. When all the days are hot and long and Robin Bird has changed his song. जब गर्मी वाले दिन होते हैं और गर्मी दिन होते हैं और लंबी होती है उस और रॉबिन बर्ड चीज्ड हिज सॉन्ग अपने सॉन्ग को भी गाना बंद कर देती है. आई गो स्विमिंग एवरी डे, मैं डेली स्विमिंग करने जाता हूँ, तैरने के लिए जाता हूँ. एंड आई हैव द फिनेस्ट काइंड ऑफ प्ले, बहुत सारे उस खेलता हूँ. आई हैव लर्न टू डाइव एंड आई कैन फ्लोट एड इजिली एज डज ए बोट, मैं उसमें गोता खोरी करने के लिए सीखता हूँ, तैरने के लिए सीखता हूँ और बोट के तरह तैरने के लिए सीखता हूँ. आई स्प्लैश एंड प्लॉन्ग एंड लाफ एंड साउट, मैं बहुत ही फिसलता हूँ, हंसता हूँ और चिल्लाता हूँ जब मैं स्विमिंग करता हूँ तो. टिल डैडी टेल मी टू कम आउट, और उस बच्चे के डैडी ने उसको बुला लिया. इट्स मच टू सून, जल्दी आओ. आई वुड लाइक टू क्राई, और मैं रोने लग गया, वो बच्चे रोने लग गए. फॉर आई कैन सी द डक गो बाय, जब उसने देखा कि जो डक तैर रहे थे. एंड डैडी डक हाउ, और डैडी डक हाउ आई लव यू, और बोला कितने अच्छे से तैर रहे हैं. ही लेट्स ही चिल्ड्रन स्विम एंड स्विम, उस बच्चा भी तैरना ही तैरना चाह रहा था. आई फील दैट आई वुड बी इन लक, बोले जो मेरा भी किस्मत होता कि इफ ओनली आई कुड बी ए डक, मैं भी एक बतख होता. तो इसमें बच्चा तैरना चाहता है और उसके पापा ने उसे जल्दी बुला लेते हैं, बोलते बहुत ही लेट हो गया, जल्दी आ जाओ. तो बच्चा रोने लगता है, वो चिल्ड्रन रोने लगता है, और वो उसने सोचता है जो अगर मैं डक होता तो मैं भी स्विम करता ही रहता, कितना अच्छा रहता, जो मेरे पापा भी स्विम करने के लिए देते. थैंक यू.